जब सीखोगे तब गलती तो होगी ना। तो तुम्हारी गलती पे अगर कोई हंस रहा है तो वो मूर्ख है, और जो तुम्हारी गलती पे तुम्हें सिखा रहा है वो तुम्हारा शुभचिंतक। तुम क्या करते हो, मूर्खों को लेके दुखी हो जाते हो। जब सीखोगे तब गलती तो होगी ना। तो तुम्हारी गलती पे अगर कोई हंस रहा है तो वो मूर्ख है, और जो तुम्हारी गलती पे तुम्हें सिखा रहा है वो तुम्हारा शुभचिंतक। तुम क्या करते हो, मूर्खों को लेके दुखी हो जाते हो। जब सीखोगे तब गलती तो होगी ना। तो तुम्हारी गलती पे अगर कोई हंस रहा है तो वो मूर्ख है, और जो तुम्हारी गलती पे तुम्हें सिखा रहा है वो तुम्हारा शुभचिंतक। तुम क्या करते हो, मूर्खों को लेके दुखी हो जाते हो।